हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आरपीएससी ज्ञान। इस वीडियो में जो आपकी क्वेरीज हैं टाइपिंग टेस्ट रिलेटेड, उसके आंसर्स देने की कोशिश करूँगी मैं। तो पहला सवाल कि टाइपिंग हिंदी में है या इंग्लिश में है। तो टाइपिंग जो है वो दोनों लैंग्वेज में होगी, उसमें हमें कोई चॉइस नहीं है कि हम हिंदी में कर लें या इंग्लिश में कर लें, नहीं, दोनों में ही टाइपिंग होगी। ये उनकी चॉइस होगी कि वो किस में करवाते हैं। तो आप लोग दोनों की तैयारी कीजिए, हिंदी की भी और इंग्लिश की भी। नेक्स्ट है जो एक्यूरेसी में अगर आपकी कोई गलती हुई तो उसके मार्क्स कटेंगे। रॉन्ग स्पेलिंग्स के, रॉन्ग वर्ड्स के मार्क्स जो हैं वो कटेंगे। और 8000 की डिप्रेशन पर आ रहा है, दैट मीन्स 130 की डिप्रेशन पर मिनट आपका होना चाहिए स्पीड। और फाइनल कट ऑफ में टाइपिंग और जो रिटन है दोनों की मिला के ही फाइनल कट ऑफ निकलेगी। तो इसका रिजल्ट जो है सितंबर तक आ जाएगा, संभावना है ऐसी कि अगस्त लास्ट तक या सितंबर फर्स्ट वीक में आ जाएगा शायद। और रिजल्ट आने के 1-2 हफ्ते बाद ही टाइपिंग टेस्ट होगा, ऐसा कहा गया है। तो प्रैक्टिस जारी रखिए। और जिन लोगों के कट ऑफ के लगभग नंबर आए हैं ±5 देख लीजिए आप लोग। अगर आपके 4-5 नंबर कम भी आए कट ऑफ से तो भी आप प्रैक्टिस करिए, क्योंकि प्रैक्टिस काम आएगी बाद में भी अगर इस बार नहीं होता है तो ये सवाल मत पूछिए बार बार मैं इतने नंबर आए हैं तो कर लूँ। प्लीज़ कट ऑफ चेक कर लीजिए, उसके हिसाब से आप लोग डिसाइड करिए कि आपको प्रैक्टिस करनी है या नहीं करनी है। अगर 4-5 नंबर कम भी आए हैं तो भी आप प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि कट ऑफ में इतना चलता है 4-5 नंबर का ऊपर नीचे। टाइपिंग कंप्यूटर पे होगी और उसके लिए आपको घर से कुछ नहीं लेके जाना है, आपको सारा जो इंस्ट्रूमेंट है वहीं प्रोवाइड करवाया जाएगा सेंटर पर। तो अभी से प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए। और ओवरऑल में 50% मार्क्स आपको लाना ज़रूरी है, रिटन और टाइपिंग के मिलाकर। दैट मीन्स 300 में से आपके 150 तो आने ही चाहिए। ये मिनिमम मार्क्स हैं एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए फाइनली। और स्पीड टेस्ट के लिए जो मार्क्स दिए जाएंगे इसमें ये दे रखा है, देखिए 20/8000 इंटू नेट स्पीड, मतलब पर आवर आपकी डिप्रेशंस देखी जाएंगी कि आपने कितनी की है, उसके हिसाब से आपको मार्क्स मिलेंगे। और जो फिज़िकली डिसेबल पर्सन है उनके लिए टाइपिंग नहीं है, उनको जो एवरेज मार्क्स दिए जाएंगे उनकी परफॉर्मेंस के बेसिस पर रिटन एग्ज़ाम में जो उन्होंने परफॉर्म किया है। और ये जो है वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर पे होगी टाइपिंग। इसमें फॉर्मेटिंग हो सकती है टेक्स्ट की, पैराग्राफ, पेज और टेबल की। तो ये कंप्यूटर पे होगा टाइपिंग टेस्ट। आपको सिर्फ 10 मिनट ही टाइपिंग करनी है एक्यूरेसी के लिए और 10 मिनट ही आपको मिलेंगे स्पीड टेस्ट के लिए। इसलिए प्रैक्टिस अभी से शुरू कर दीजिए। ऑल द बेस्ट, थैंक यू। आई होप आपके सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे।